गाइस आप लोगों को तो पता है कि मैंने नया DJI Osmo Action 5 Pro खरीदा था एंड आई यूज दिस अ लॉट नाउ एंड इट्स वेरी इजी टू यूज। आई एम रेडी टू यूज दिस डिवाइस कम्प्लीटली, ठीक है। पर इस प्रोडक्ट के साथ एक दिक्कत आया था। क्या होता है कि व्हेन आई एम यूजिंग दिस प्रोडक्ट, यहाँ पे एक डोर है, इस डोर को खोल के एक्सटर्नल माइक डालना पड़ता है। सो टू पुट दिस माइक इट्स वेरी डिफिकल्ट। आई वेंट टू दिस वाटरफॉल्स, हाथ बारिश आ रही है, माई हैंड्स आर वेट, सो इवन इफ आई पुट द पिन ओवर हियर, बहुत मुश्किल हो जाता है फॉर मी टू पुट द माइक ओवर हियर। हमने इसके लिए एक केस खरीदा था, एक केज खरीदा था, एल्यूमिनियम का केज। आपको जो भी प्रोडक्ट चाहिए जो मैं इस वीडियो में यूज करने वाला हूँ, यू कैन बाई दोस, आई लिंक देम इन माई डिस्क्रिप्शन, यू कैन गो बाई दोस। मैं ना ये माइक यूज कर रहा था, दैट इज द रोड, ये माइक, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यू कैन यूज दिस माइक ऑल्सो। सो ये माइक यूज करने के समय क्या होता है कि आई एम पुटिंग द माइक लाइक दिस। माइक डालते समय यहाँ पे एक डोर है, डोर से आई हैव टू पुट दिस लाइक दिस, ऐसे अंदर जाता है। सो ऐसे होता है, ठीक है। मेरा सेटअप कुछ ऐसा होता है, समथिंग लाइक दिस। तो दिस इज आई होल्ड एंड ब्लॉक। सो व्हेन आई एम रिकॉर्डिंग, मुझे कुछ बैटरी चेंज करना है या कोई प्रॉब्लम है या केस से निकालना है या कुछ भी करना है, तो एक प्रॉब्लम है कि माई हैंड स्लिप उस टाइम, मतलब ये निकालते समय इफ इट्स रेनिंग, हाथ भीगे होते हैं तो ये निकालने में काफ़ी दिक्कत होती है। सो या व्हेन आई पुल समटाइम्स ये प्रॉब्लम भी हो सकता है, पर यू कैन रिमूव दिस ऑल्सो, ये डोर, पर ये ज़रूरत नहीं है। सो ये प्रोडक्ट ये प्रॉब्लम को हटाने के लिए आई हैव नाउ ऑर्डर दिस न्यू वायरलेस माइक मिनी 2। सो ये भी DJI का प्रोडक्ट ही है, तो वो प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ आज। आई जस्ट ऑर्डर दिस फ्रॉम Amazon। दिस प्रोडक्ट कॉस्टेड मी अराउंड 8500। ये है हमारा DJI माइक मिनी गाइज। सो मैंने सिर्फ ये एक वाला ऑर्डर किया। सो दिस इज़ दी 1 ट्रांसमीटर 1 रिसीवर वाला, बिकॉज आई एम नॉट श्योर ये प्रोडक्ट काम करेगा नहीं करेगा। एक्चुअली फर्स्ट हमने ऑर्डर किया था माइक 2 जो बड़ा आता है, पर मैंने और भी रिसर्च किया। देन आई वाज लाइक नहीं भाई, माइक 2 नहीं चाहिए, लेट्स ऑर्डर द DJI माइक मिनी। सो ये खोल के बताता हूँ मैं आप लोग को इस बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है, कैसा है ये प्रोडक्ट। सो चलो चेक करते हैं। भाई क्या कवरिंग है भाई, कवर ही नहीं है इसके ऊपर। ठीक है, ये हमारा प्रोडक्ट है, खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या क्या आ रहा है। सो इट सेज मेड फॉर आईफोन। आई डोंट नो वाई इट सेज लाइक दैट, मेड फॉर आईफोन, पर मेरे पास तो एंड्रॉयड फ़ोन है। यहाँ पे देखो मेड फॉर आईफोन लिखा हुआ है। इसके अंदर काफ़ी सारे चीज़ आते हैं, लेट्स सी क्या क्या आता है इसका अंदर। इसमें 2 चीज़ है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्या है, ये क्या है, हमारा स्टिकर्स, ये कुछ पेपर्स, DJI माइक मिनी का क्विक स्टार्ट गाइड एंड सेफ्टी गाइडलाइंस। ओके, ये हमारा क्विक गाइड, ये सब है, ठीक है। ओके, पेपर्स है हमारा। एंड देन इसके अंदर क्या क्या आता है, लेट्स ओपन द, इज इट सील्ड और व्हाट? अच्छा, स्टिकर ही है, ठीक है। खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। वाह, एक छोटा सा केस है विथ DJI का गुड काइंड ऑफ टैग, जो यूजफुल तो नहीं है। एंड छोटा सा बैग मिला हमें विच इज़ वेरी गुड, सॉफ्ट है एकदम, एकदम मस्त क्वालिटी है। वाह, लुक्स गुड, ठीक है। एंड इसके अंदर एक जिप। सो लेट्स सी व्हाट ऑल वी हैव। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी गॉट दिस टाइप C अडेप्टर। देन ये क्या है, ओके, दिस इज 1 ब्लैक कलर डेड कैट। ये दिस इज 1 मोर डेड कैट, ठीक है। ये क्या है, ये कुछ केबल लग रहा है। ओके, व्हाई सो मेनी केबल्स आर हियर, पता नहीं। ये एक USB 2 2 C टाइप है, इसमें एक C है और एक C है, सो एक स्प्लिट है। एंड दिस इज TRS और TRRS, कुछ कोई एक है, ठीक है। ओके, ये हो गया। इसके अंदर ये क्या है भाई, डोंट टेल मी दिस इज द माइक। ओह माय गॉड, ये माइक है गाइज। डूड, ये क्या साइज है डूड, लाइक इतना छोटा है गाइज। ये जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ, दिस इज़ द रोड वायरलेस गो, और इसके सामने आप देख सकते हो इसका साइज़ कितना छोटा है। ये हमारा माइक है, दिखेगा ही नहीं हम कहीं पर रखेंगे तो भी। दिस इज द DJI माइक मिनी, इतना छोटा है गाइज, हार्डली 10 ग्राम्स, मेरी उंगली की साइज भी नहीं है गाइज। देख सकते हो मेरी उंगली, और ये जस्ट लाइक 1 इंच, मतलब वो भी नहीं है। जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ दैट इज़ द रोड वायरलेस गो, और इसके सामने आप देख सकते हो कितना डिफरेंस है। Dude, I can fit like 3 DJI mics compared to this 1 mic. So इतना छोटा माइक है।
आई डोंट नो इसकी साउंड क्लैरिटी इसके जैसे रहेगा नहीं रहेगा, इसका डिस्टेंस इसके जैसे रहेगा नहीं रहेगा. दिस माइक इज एब्सोल्युटली गुड बट इतना बड़ा दिखता है. पर द सेम थिंग इफ आई पुट इट ओवर हियर, दिखेगा ही नहीं गाइस. सी, दिखेगा ही नहीं. इट वोंट इवन बी सीन एक्चुअली, इट विल बी फुली कवर्ड. इतना छोटा माइक है गाइस. इसके पीछे एक मैग्नेट लगा हुआ है, सो यू कैन यूज टू पुट इट समवेयर. सो फॉर एग्जाम्पल मैं इस शर्ट के अंदर रख के आई कैन कीप इट लाइक दिस एंड ऐसा. ओके, उल्टा डाल दिया मैंने, ठीक है, लाइक दिस. सो मतलब फिर से उल्टा है. सो लाइक दिस. सो इतना ईजी हो गया, इतना छोटा दिखता भी नहीं है. ये कितना हैवी है एंड इट ऑल्सो पुल्स माई शर्ट डाउन. पर ये डालने से आई वुडंट फील दैट. सो ये हमारा है ट्रांसमीटर, ठीक है. रिसीवर निकाल के देखते हैं कैसा है हमारा रिसीवर. इसके अंदर से ये निकला है, दैट इज द रिसीवर हमारा. ये रिसीवर है हमारा. ये क्यों इतना बड़ा बना दिया इसने? माइक मिनी तो छोटा कर लिया पर इसको बड़ा कर दिया. पर इट वेज वेरी लेस गाइस. इसमें भी एक क्लिप है, ये क्लिप भी कहीं पे माउंट कर सकते हो लाइक दिस. इतना हार्ड क्यों है? ओके. एक ऑक्स केबल का स्लॉट है. इसमें एक बढ़िया सा एक रोलर आता है. +6 +12 0 -6 -12, ठीक है. ये गेन और लॉस रहेगा. इसमें एक चार्जिंग है, सी पिन है और तो बस इतना ही है. एंड दिस वन स्मॉल बटन. ऑन करके देखते हैं. ऑन हो गया. इट्स ब्लिंकिंग ग्रीन. आई डोंट नो हाउ कैसे कनेक्ट करना है पर ब्लिंक कर रहा है ग्रीन. ये ब्लिंक कर रहा है. लेट मी टर्न दिस ऑल्सो ऑन. इतना छोटा बटन है गाइस, पता नहीं, ये डर लगता है कहीं नीचे गिर जाएगा हाथ से, इतना छोटा है ये. ठीक है, लेट मी प्रेस द बटन. इसमें ग्रीन आता है, नहीं आता है? ओके, इसमें ग्रीन आ गया पर ये फिर भी ब्लिंक कर रहा है. तो कनेक्ट कैसे होता है? सो हमारा मेन जो एजेंडा है ना, हमें यूज़ करना है ये और ये दोनों यूज़ करना है. दोनों DJI का है क्योंकि ये इसके साथ यूज़ करने के लिए आई बॉट दिस. फ़ोन के साथ तो आई यूज़ ऑलमोस्ट माई रोड शॉटगन और माई रोड वायरलेस गो, वो यूज़ करता हूँ. पर इसके साथ ये ब्लूटूथ से कनेक्टिविटी होता है. सो ये ट्राई करते हैं कैसे कनेक्ट करना है, कैसे क्या करना है. इसको पहले ऑन करके देखते हैं क्या कैसे करना है. मुझे तो कोई आइडिया नहीं है. हो गया ऑन. इसमें कोई माइक नहीं है अभी कनेक्टेड. सो माइक ऑन कर, माइक में जाने के लिए आई हैव टू गो हियर, सेटिंग्स, वायरलेस माइक. वायरलेस माइक में ट्रांसमीटर 1 एंड ट्रांसमीटर 2 बता रहा है. सो इसमें लेट्स टर्न दिस ऑन फर्स्ट. ऑन तो हो गया, अभी कनेक्ट तो नहीं हुआ अभी तक. देयर इज वन लिंक बटन ओवर हियर. ये बटन प्रेस करके देखते क्या होता है. आई एम कीपिंग इट प्रेस. ब्लू एंड ग्रीन फ्लिक हो रहा है. लेट मी प्रेस ट्रांसमीटर 1. इट्स कनेक्टेड गाइस. आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन लाइन आ गया. हेलो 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 हेलो. सी, टच करने से ऑन हो गया गाइस. सो यहाँ पे मॉनिटर वॉल्यूम क्या है? व्हाट इज दिस मॉनिटर वॉल्यूम? आई डोंट नो, सम 50%. LED, इन केस मुझे LED नहीं चाहता, आई कैन टर्न दिस ऑफ. LED यहाँ पे LED ऑफ हो जाएगा. ऑन तो ऑन, ऑफ तो ऑफ. एंड लो कट ऑटो पावर ऑफ. ऑटो पावर ऑफ मतलब ये ऑफ करेंगे तो ये भी ऑफ हो जाएगा. क्लिपिंग कंट्रोल पता नहीं क्या है. ट्रांसमीटर वर्जन, ठीक है, इसका कुछ वर्जन है. सो इसमें काफ़ी सारे फीचर्स है. सो दिस इज कनेक्टेड बाय DJI Osmo ऑडियो. नाउ इसको अभी ट्रायल करने वाले हैं. ट्रायल करने के लिए जाएंगे हम टेरेस पे जाके देखते हैं इसका डिस्टेंस, ऑडियो क्लैरिटी क्या, ये वो सब चेक करने वाले हैं. तभी पता चलेगा इज इज एक्चुअली गुड माइक, इज इट वर्थ इट. इज 8500 इज वेरी चीप अमाउंट फॉर पीपल बाइंग दिस कैमरा गाइस. काफ़ी सस्ता ही लगता है मुझे, इतना भी एक्सपेंसिव नहीं है, पर और भी सस्ता हो सकता है इस साइज़ के लिए. हमें तो अभी तक ये ज़रूरत नहीं है क्योंकि वी विल बी यूजिंग इट विथ ओनली ये. अब चाहे तो ये भी इसके साथ कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो, पर ये ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ब्लूटूथ है. ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट हो जाता है. सो इफ़ यू वांट टू यूज़ दिस विथ योर मोबाइल तो आप ये यूज़ कर सकते हो. कैसे यूज़ करना है? तो ये कुछ है यहाँ पे क्लैम्प, इसको ओपन करके कुछ ऐसे. इतना हार्ड है, ओ माई गॉड. हो गया. सो ये एंड ये हम डाल देंगे. ये हम S20 अल्ट्रा में कनेक्ट करके देखते हैं कैसे क्या काम करता है नहीं करता है. अभी तक कनेक्ट नहीं हुआ गाइस, इट्स नॉट शोइंग 1 और 2. सो ये दबा के रखता हूँ मैं. ये भी ब्लिंक कर रहा है, ये भी ब्लिंक कर रहा है. भाई कनेक्ट क्यों नहीं हो रहा है? ओके, 1 कनेक्ट हो रहा है. ये ग्रीन स्टेबल, ये भी ग्रीन स्टेबल, पर 2 हैजंट बीन कनेक्टेड. सो आप इसके साथ ही 2 ट्रांसमीटर रिसीवर्स ट्रांसमीटर कनेक्ट कर सकते हो, पर एक कनेक्ट हो गया. सो आप देख सकते हो ग्रीन ग्रीन. अभी इफ़ यू गो टू कैमरा एंड इसमें स्टार्ट करेंगे रिकॉर्डिंग. सो वाइल रिकॉर्डिंग थ्रू ऑडियो माइक ऑल्सो आपको एक साउंड आता है. यूजली ये साउंड आता नहीं है व्हेन वी कनेक्ट अदर माइक्स, पर इसमें आता है. सो तब क्या मतलब कि आप वाइल रिकॉर्डिंग यूजली आपको ये निकाल के फिर से चेक करना पड़ेगा इसमें ऑडियो कैसा आया करके. थ्रू ऑडियो माइक ऑल्सो आपको एक साउंड आता है. यूजली ये साउंड आता नहीं है. सो ऐसे आएगा यूजली
आप ये पिन निकालने के बाद ही चेक कर सकते हो, पर इसमें ये ज़रूरत नहीं है. यू कैन जस्ट चेक इट वाइल दिस इज पुट. एंड इन केस आपको ये कैमरा के साथ कनेक्ट करना है, दैट इज़ निकॉन वायरलेस, निकॉन मिररलेस उस कैमरा, तो आपको ये केबल दिया हुआ है. सो ये केबल इसके अंदर डाल के यू कैन कनेक्ट दैट इन योर कैमरा. सो ये भी यूज़ हो गया. अभी करते हैं हम इसको ऑफ, क्योंकि ये तो हम यूज़ करने वाले नहीं हैं. ये भी कर देते हैं ऑफ. सो कंटिन्यूस ग्रीन लाइट का मतलब है कि इट हैज़ बीन कनेक्टेड. इफ इट इज़ ब्लिंकिंग दैट मीन्स इट हैज़ बीन डिसकनेक्टेड. इफ इट्स ब्लिंकिंग ब्लू एंड ग्रीन इट मीन्स कि ये ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए रेडी है. एंड इफ इट्स ब्लिंकिंग 3 टाइम्स तो मतलब चार्ज हो रहा है. अभी फुल चार्ज के लिए आई डोंट नो, जब मैं फुल चार्ज करूँगा तभी पता चलेगा. मुझे कनेक्ट करना है ये कैमरा ब्लूटूथ के थ्रू. इसको कैसे कनेक्ट करना है ब्लूटूथ में देखते. आई विल टर्न दिस ऑन. लेट्स सी इफ वी कैन कनेक्ट दिस इन ब्लूटूथ. सो लेट मी पुट द लिंक बटन कंटिन्यूसली. ब्लू आ गया. अभी करते हैं स्टॉप एंड स्कैन. कुछ बताता है क्या? लेट्स चेक. DJI Mic Mini 9D F15. ओके, ये कनेक्ट कर रहा हूँ. इट्स शोइंग पैरिंग. यस, पैर अभी हो गया है. कनेक्टेड फॉर कॉल्स. इट शोज 50% बैटरी रिमेनिंग. ठीक है, अभी ब्लू आ गया है. मतलब इफ़ इट कनेक्ट्स विद Osmo Action 5 और फ़ोन के साथ तो ब्लू आता है. अभी ये ट्राई करते हैं. आई विल गिव दिस माइक टू माई डैड. अभी है ना, इसमें हम प्रो रिकॉर्डिंग में जाएंगे. प्रो रिकॉर्डिंग में जाके मैंने कनेक्ट तो कर लिया. यहाँ पे एक डेडिकेटेड माइक स्पॉट है जिससे आई एम गोना पुट ब्लूटूथ. सो ब्लूटूथ माइक कनेक्ट कर लिया मैंने. हेलो. सो अभी आई विल स्टार्ट रिकॉर्डिंग ऑडियो थ्रू ब्लूटूथ माइक आ गया है. सो अभी इसके थ्रू हम ऑडियो कनेक्ट कर सकते नहीं कर सकते ट्राई करेंगे. आई विल गिव दिस माइक टू माई डैड एंड my dad is gonna talk in this. He'll be in my kitchen and he's gonna talk. So abhi my dad is talking in the mic. I'm talking over here. If I'm seeing if my audio is coming through this mic, phone के mic या audio आ रहा है, that is the DJI Mic Mini से. So तभी पता चलेगा किसका ऑडियो आ रहा है. मेरा ऑडियो आ रहा है नहीं आ रहा है. कैसा ऑडियो वहाँ से आ रहा है यहाँ से आ रहा है. बस I'm just checking it on my phone device, क्योंकि ये लिखा था it is from मेड फॉर आईफोन. सो ये ब्लूटूथ से माइक यूज़ कर सकते हैं नहीं कर सकते. चलो देखते हैं ऑडियो. अभी लेट्स प्ले द वीडियो ऑन माई फोन पे वीडियो प्ले करते हैं. गाइस स्पीकर से तो रिकॉर्ड नहीं हो रहा है. आवाज आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सो इट्स बीन ऑडियो इज बीन कंटिन्यूसली रिकॉर्डेड फ्रॉम माइक मिनी. वहाँ पे ठीक है. सो हम इसमें ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन में. दैट यू कैनॉट डू फ्रॉम हियर गाइज. ठीक है, अपने फ़ोन के सेटिंग्स में ब्लूटूथ वीडियो से नहीं कर सकते हो. बट यू हैव टू गो टू प्रो वीडियो में जाके यू हैव टू रिकॉर्ड. यहाँ पे माइक दबा के ब्लूटूथ दबाना है. ठीक है, बट अभी नॉर्मल वीडियो में भी चेक करेंगे इफ़ आता है नहीं आता है, क्योंकि ये रिकॉर्ड करने से स्क्रीन पे कुछ आता नहीं है कि रिकॉर्डिंग थ्रू ऑडियो माइक. पर माई ब्लूटूथ हैज़ बीन कनेक्टेड इन माई माइक मिनी. सो डैट से समथिंग. लेट्स सी इफ यू कैन हियर यू. ठीक है, कट करके लेट्स सी इफ रिकॉर्ड हुआ नहीं हुआ. नहीं गाइस, आवाज़ इसमें से रिकॉर्ड हो रहा है, फ़ोन से रिकॉर्ड हो रहा है. सो माई डैड वॉज टॉकिंग पर नहीं हो रहा है. सो आपको फ़ोन के साथ ये यूज़ करना है वायरलेसली तो वायर ब्लूटूथ. तो आपको जाना पड़ेगा प्रो वीडियो में जाके यूज़ करना पड़ेगा आपको माइक. सो वायरलेसली यू कैन कनेक्ट विद एनी डिवाइस. ये हो गया. अभी इसको करेंगे हम चेक इंडोर और आउटडोर्स के लिए, तभी पता चलेगा इसका ऑडियो इसके साथ कैसा है. So guys, now I'm currently recording through the Osmo Action 5 Pro as the camera and the mic as my DJI Mic Mini. So my mic is over here and I'm recording with a dead cat on. Okay, I don't know if the noise cancellation is on or off. We'll be checking that in a while. But I'm recording indoor with a silent environment. How is the audio? Do you think this audio is better than the one which I was using on the Rode Wireless Go, or is this better? Which one do you think is better? Comment and let me know. Now let's go outdoors and check. I'll be using it with the dead cat. It's quite easy to adjust. I've put it over here. I haven't even clipped it. It's over here. So let's go outdoors and check in a noisy environment how it comes. Guys, अभी तो मैं आ गया अपने टेरेस पे. अभी टाइम है अराउंड 4 o'clock. ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ. ये मेरा छोटा सा टेरेस है. आप लोग को ऑडियो बताने के लिए आया हूँ. यहाँ पे हवा चल रही है, काफ़ी हवा चल रही है यहाँ पे. सो आपको कैमरा क्वालिटी कैसा लग रहा है गाइज हमारे इस कैमरा से? मुझे तो आई एम रियली सेटिस्फाइड जो मैंने अंडर वाटर शॉट्स लिए. कैसा है ऑडियो? हाउ इज़ द ऑडियो कमिंग? इज़ ऑडियो प्रीटी गुड? नहीं आ रहा है? कैसे आ रहा है? और एल्स लेट मी टर्न ऑन दी वाटर ऑन करूँगा तो आपको पता चलेगा. आई एम टर्निंग ऑन दी वाटर, तभी आपको पता चलेगा. ठीक है, उसके पहले लेट मी ड्रॉप दिस
इसका आवाज़ कैसे आ रहा है, कैसे आ रहा है इसका आवाज़। ठीक है, अभी मैं टर्न ऑन करता हूँ अपना पानी यहाँ पे। ठीक है, पानी का आवाज़ आ रहा है, नहीं आ रहा है, कैसे आ रहा है। विंड का आवाज़ आ रहा है, नहीं आ रहा है। अभी नॉइस कैंसलेशन ऑन है नहीं है वो भी मुझे पता नहीं, क्योंकि मुझे आइडिया ही नहीं है। ये लिंकिंग बटन दबाने से रिकॉर्डिंग ऑन ऑफ होता है। ये पावर बटन, आई एम टर्निंग ऑफ द टैप नाउ। सो ठीक है, लेट्स कट दिस वीडियो एंड नाउ। अभी इतनी देर नॉइस कैंसलेशन ऑफ था या ऑन था वो मुझे पता नहीं है। ठीक है, अभी हम स्टॉपिंग द रिकॉर्डिंग स्टॉप करने के लिए आई कैन प्रेस द लिंकिंग बटन फ्रॉम हियर। गाइस, अभी मैंने पावर बटन दबाया है, जो इसका पावर बटन दबाया मैंने। इस पावर बटन से हमारा नॉइस कैंसलेशन ऑन होता है या ऑफ़ होता है वो मुझे पता नहीं। सो मैंने अभी दबा दिया है। सो अभी ऑन है या ऑफ़ है वो मुझे पता नहीं। मे बी मीमो ऐप के अंदर जाके करूँगा सेटिंग्स तो मुझे पता चल जाएगा, पर आई हैवंट डाउनलोड द मीमो ऐप येट। सो अभी ये ऑन है ऑफ़ है पता नहीं है। ठीक है, हम फिर से वही करने वाले हैं, जो ये डब्बा है, डब्बा को पटकने वाले हैं। कैसा है ऑडियो आ रहा है, नहीं आ रहा है। ओके, नाउ लेट मी टर्न ऑन दी वाटर। इट्स क्वाइट विंडी गाइज, काफ़ी हवा चल रही है यहाँ पे। यू कैन सी पेड़ पौधे मस्त हवा में झूल रहे हैं। नाउ लेट मी टर्न ऑन दी टैप वाटर। ये डिस्टर्बेंस आ रहा है, नहीं आ रहा है, कैसे है। ये देखो मैं पानी से खेल रहा हूँ यहाँ पे, ताकि आप लोग को पता चले कि इसका आवाज़ आ रहा है, कैसा है इसका आवाज़। ओके, लेट मी टर्न ऑफ दी टैप एंड लेट मी सी। आपको कौन सा ऑडियो अच्छा लग रहा है कमेंट करके बताओ एक बार, तभी मुझे पता चलेगा मतलब कैसा आ रहा है आवाज़। गाइस, अभी ना मैं वॉल्स को ब्रेक करके जा रहा हूँ। मेरे पापा बालकनी में खड़े होकर रिकॉर्ड करने वाले हैं। लेट मी नो कैसा आने वाला है ऑडियो। आई एम क्लोजिंग द डोर, आई एम जस्ट वॉकिंग टू सी। अभी ना मेरे और मेरे कैमरा के बीच एक फ्लोर का डिस्टर्बेंस है, एक फ्लोर का गैप है। और आपको साउंड क्लैरिटी, नॉइस कैंसलेशन जो भी है, कैसे आ रहा है आवाज़। दिस इज़ द नॉर्मल वे आई एम टॉकिंग। चलो मैं एक वॉक करके आता हूँ। सो आई एम वॉकिंग टूवर्ड्स दी अदर साइड। इनफैक्ट कहाँ पे हो, हाय। नाउ लेट्स सी कैसा आता है आवाज़। आई एम वॉकिंग दिस साइड, तभी पता चलेगा डिस्टर्बेंस आ रहा है, नहीं आ रहा है आवाज़ में। इज़ दी ऑडियो क्लियर। आई एम जस्ट टर्निंग अ लिटिल टू सी इफ इट्स एक्चुअली गुड। नाउ फिर से आई एम जस्ट गोना कीप गोइंग अंटिल द एंड ऑफ माई स्ट्रीट, तभी पता चलेगा। आई एम जस्ट टर्निंग इट अगेन टू सी इफ इट इज़ एक्चुअली रिकॉर्डिंग रियली गुड। अभी तक तो हम ऑलमोस्ट 50 मीटर्स, नो 50 नहीं, 45 मीटर्स रहेगा। सो 45 मीटर्स के लिए चल के जा रहा हूँ। सो मेरे साथ और 2-3 पब्लिक भी है। सो वो लोग बात कर रहे हैं, इसका रिकॉर्डिंग कैसे आ रहा है पता नहीं हमें। एंड में आके लेट्स सी, आई एम वॉकिंग बैक। अभी ऑडियो कैसा आ रहा है। आई एम ऑलमोस्ट एट अ डिस्टेंस ऑफ 70 मीटर्स रहेगा। सो 70 मीटर्स से कैसा आ रहा है। सो देयर इज़ दिस बाइक गोइंग, उसकी आवाज़ आ रही है, नहीं आ रही है आप लोग को। मैंने कोई साइलेंस डिटेक्शन कुछ नहीं किया एडिटिंग में, इट्स जस्ट द रॉ ऑडियो फ्रॉम माई कैमरा। सो मैं दौड़ के आता हूँ। लेट्स सी द कैमरा स्टेबल। सो मैं दौड़ के भी जा रहा हूँ। लेट्स सी हाउ द ऑडियो कम्स। सो कैसा लगा गाइस ऑडियो, अभी पता चलेगा मुझे भी और आप लोग को भी। सो गाइस, वी आर ऑलमोस्ट एट द एंड ऑफ दिस वीडियो। हमने काफ़ी सारे टेस्ट किए इस माइक के साथ। आई एम काइंड ऑफ इम्प्रेस्ड इस माइक से। नाउ आई एम शूटिंग इन आउटडोर। इन द स्टार्ट ऑफ द वीडियो आई वाज यूजिंग द रोड वायरलेस गो। अभी मैं इस माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, दैट इज़ द माइक मिनी, DJI माइक मिनी। आपको DJI माइक मिनी का आवाज़ अच्छा लगा, या रोड वायरलेस गो का आवाज़ अच्छा लगा, या दी शॉटगन का आवाज़ अच्छा लगा, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। ठीक है, आप डिस्टेंस देख सकते हो। नाउ आई एम यूजिंग द फुल लेंथ ऑफ माई 1.5 मीटर्स चेक। कैसा है आवाज़, अच्छा आ रहा है, नहीं आ रहा है। यू कैन सी इज़ देयर एनी लैग, कोई लैग है, मैं आपको दौड़ के भी बताता हूँ एक बार। इज़ देयर एनी लैग, कोई लैग है, कोई लैग नहीं है। So guys, ending this video, this was the audio from the DJI Osmo Mic Mini and the camera from Osmo Action 5 Pro. आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके बताओ। If you seen my previous videos, उसमें है ऑडियो that is from DJI शॉटगन, जो हमारा व्लॉगिंग कैमरा आता है, व्लॉगिंग माइक आता है, वो माइक से रिकॉर्डिंग था। ये वीडियो का स्टार्ट का रिकॉर्डिंग था हमारा रोड वायरलेस गो से। सो उसका ऑडियो, इसका ऑडियो एंड दैट माइक। सो कौन सा माइक का ऑडियो काफ़ी अच्छा लगा आप लोग को, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अंटिल देन स्टे ट्यून्ड एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। लव यू।